हाय किड्स, elephant. ये क्या है? ये तो एलिफेंट है। और चलो हम चेक करते हैं कि ये क्या हो सकता है। रब करो इसे, रब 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 रब, और देखते हैं ये क्या है। वाओ, ये तो एलिफेंट है। अगला क्या है? हमारे पास क्रोकोडाइल है, लॉयन है और कोआला है, बट हमें मैच करना होगा इनमें से कौन सा फिट बैठता है। नो नो, लॉयन नहीं है, ये तो कोआला है। वेरी गुड। चलो आगे चलते हैं। अब हमारे पास मंकी है और मंकी को हमें मैच करना है डिफरेंट पार्ट्स में, और ये तो करेक्ट है। अगला पार्ट कौन सा होगा जो मैच होगा? वो है इसकी टेल, करेक्ट। और अगला पार्ट क्या है? टेल फिट नहीं बैठ रही है। ओके, चलो दूसरा पार्ट मैच करते हैं। ये पार्ट है टेल, करेक्ट, मैच हो गया। अगला क्या है? उसका फेस, हमें मंकी का फेस ऐड करना है। अगला पार्ट क्या है? उसके हैंड्स, उसके हैंड्स भी मैच हो गए। ओह वाओ, मंकी। अगला हमारे पास क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल को मैच करते हैं। रेक्टेंगल, ट्रायंगल और स्क्वायर। नहीं, ये तो ट्रायंगल ही होना चाहिए, रेक्टेंगल नहीं, स्क्वायर नहीं। तो फिर कौन हो सकता है? आई थिंक ट्रायंगल ही वहाँ पे फिट होगा। ओके, वेरी गुड क्रोकोडाइल, बाय बाय। अगला क्या है? अगला है बियर। बियर के पार्ट्स हमें मैच करने हैं, और ये है फर्स्ट, और उसका फेस, आई थिंक आइस को रख देते हैं, और उसके हैंड्स, और क्या है हमारे पास? आई थिंक उसका फेस। तो फेस को भी हमें मैच करना होगा। हम फेस को ऊपर मैच कर देते हैं, और ये हैं उसके लेग्स, और ये हो गया, ग्रेट। अगला क्या है? अगला है, आई थिंक ये क्या हो सकता है? गैस गैस, एनी गैस? नो, ये तो हिप्पो है, ग्रेट, हिप्पो। और ये हमारे पास लॉयन है, मंकी है और फॉक्स है। अब हमें गैस करना है कि ये फॉक्स है या लॉयन है या मंकी है। लेट्स ट्राई। लॉयन तो नहीं है, और ये क्या हो सकता है? आई थिंक ये फॉक्स है, ग्रेट। चलो आगे चलते हैं। अगला क्या है? गोट। गोट में हमें ये साइन मैच करना है। आई थिंक ये प्लस का साइन है, करेक्ट। चलो आगे चलते हैं। मुझे इस एनिमल का नाम नहीं पता, प्लीज कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना। ये क्रोकोडाइल तो नहीं हो सकता, और कोआला भी नहीं हो सकता। आई डोंट नो कि ये कौन सा है। प्लीज मुझे बताना कमेंट में ये कौन सा एनिमल है। चलो आगे चलते हैं। हमारे पास है अब, ये कौन सा हो सकता है एनिमल? चलो रब करते हैं, रब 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 रब, और ये है जिराफ। बाय किड्स, प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और ये दोनों वीडियोस को देखना बिल्कुल भी मत भूलना। बाय बाय।